हेड ब्लॉक फिटिंग हो चुका है। अब इसका हम टाइमिंग चेंज करेंगे। टाइमिंग पूरा चक्कर बकर सब घिस के है। ये हमारा ओरिजिनल टाइमिंग चेन किट। पुराना चक्कर ब्लॉक चक्कर, नया वाला ब्लॉक रेडी। नया में इतना था, पूरा इतना घिस गया है। इस पर के साइड में ये वाला नया में इतना था, पर पुराना इतना घिस चुका है। ये वाला तो स्प्लेंडर किसने डाला हुआ है, उसका जो साथ में होता है वो वाला। ये हमारा पुश रोड नया वाला, पुराना वाला टाइमिंग के चक्कर पुराना वाला। ये टाइमिंग चलेगा। फिर हम इसमें फिट करेंगे। सिंपली इधर से इधर डाल देने का, इधर से टच कर देने का। टाइमिंग का थोड़ा सा ही ये वाला चक्कर इसमें आ जाएगा। अपना 12 नंबर का बोल इधर एक बूस्ट आता है, ऐसे बूस्ट आएगा। लग जाएगा सामने। ये वाला घुसेगा, ये वाले चक्कर में जो घुस लगेगा ये वाला इधर आएगा। हमारा ब्लॉक का चक्कर पुराना वाला न्यू वाला जो इसका बोलेगा इसको वैसे स्पीड या फिट करना दोनों वाला का पेटी लाओ ना तो
खड़े खड़े लेंगे कि लेटे लेटे लेगा? कालिया खड़ी खड़े लेंगे तो अच्छी रहती है, हमेशा मोड़ सही रहता है। इंजन गाड़ के तो देख एक बार, इंजन खराब हो गया ना, जब दिखाएंगे तुमको अपना। इंजन खराब हो गया ना, हरी भाई ने वजह अच्छा तेरे को मारने लगे कोई बचाने आएगा, जरूरत ही नहीं। टाइमिंग चेन हमारा इंस्टॉल हो चुका है। ये वाला चक्कर हो गया, ये वाला ब्लॉक का चक्कर हो गया इंस्टॉल। अभी सब बोल को टाइट कर देते हैं क्यों फटाफट। इसको भी फुल टाइट कर देने का। बारह नंबर कटी से इसको भी कर दिया फुल टाइट। इसको फुल टाइट करने के बाद ऐसे ऊपर नीचे होना चाहिए, ये वाला फ्री होना चाहिए। चलो फटाफट ये वाला चेक कर, टाइमिंग फिट करके दिखाते हैं आपको। इसमें ये वाला सिस्टम भाई ने बनाया, देखो बिल्डिंग से ऐसे गियर हुई गाड़ी रहेगा ना, साइड पर नीचे रहेगा तो गैस पड़ेगा ही नहीं, पूरा लॉक हो जाएगा। भाई ने जुगाड़ किया है ये वाला सिस्टम। चलो फटाफट इसका टाइमिंग बांध देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। मेरा सिल डाल अभी इसका टाइमिंग बांध चुका है। ये अपना टी वाला इसके सामने रहेगा, इसको नहीं रखने का। ये वाला जो निशान इसको इसके हिसाब से नहीं रखने का। जो अपना टी वाला है ना निशान, उसके एग्जैक्ट सामने वो जो पड़ी बढ़िया होगा, उसके ठीक सामने से। टाइमिंग इसका रेडी कंप्लीट। इसका वार्निंग चेंज कर देंगे दोनों का। वार्निंग का 32 रुपये है, इतने छोटे बारिश होंगे 15 रुपये का। उस दोनों को हम चेंज कर लेते हैं फटाफट, फिर आपको आगे दिखाते हैं। इसमें कोई बॉन्ड नहीं मारने का, इसमें सिर्फ घिसने का बनेगा ताकि वो खतरना लगे। थोड़ा थोड़ा सा घिसने का बनेगा। भाई हाल से ना જોઈને બહાર કે ના ભારી ના મને ચોકથી તો પણ ભાઈને ત્યાં કાઢો કો હાલ ને પણ એમ